अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ मेरे सब दोस्त कर खैरियत से होंगे। तो स्वागत है गाइज़ आज हमारे बिरंडा लाइक यूट्यूब चैनल में। तो गाइज़ आज जो सा है कि आज हमारे पास एक देसी यूपीएस है, ठीक है गाइज़। तो इसको करना क्या है, इसमें प्रॉब्लम ये है कि जब भी लाइट जाती है तो लाइट जाने के तुरंत बाद ये 1 मिनट 2 मिनट के बाद ये अपने घर की लाइट को डिम करता है और लाइट झटके लेती है। मतलब इतनी भी डिम नहीं करता, वो झटके लेती है लाइट, जैसे कि कहते हैं ना कि स्पार्क हो रहा है या कुछ और है, ठीक है। तो वो काम करता है, फिर उसके बाद ठीक हो जाता है। और अभी मैं आपको बताता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम है। जो मुझे नज़र आई है वो इसमें ये नज़र आई है मुझे। मैं इसका ये ढक्कन ऊपर मैंने करके रखा हुआ है, ठीक है। ये ढक्कन हमने खोल लिया, इसको भी साइड पर रखते हैं। तो ये आज यूपीएस आ गया। ये यूपीएस है, ये सोलर वाला यूपीएस है। इसके ऊपर 2 बैटरी इंस्टॉल हुई हैं, ऊपर सोलर प्लग लगा हुआ है, ठीक है। इसको छत के ऊपर ये देख सकते हैं। इसमें मॉडल ये जो सा मैं आपने व्लॉग में पिछले चैनल वीडियो में देखा होगा, हमने ये इंस्टॉल इसमें किया था, ठीक है। और ये आपने ट्रांसफार्मर की वीडियो भी देखी थी, हमने ट्रांसफार्मर बनाया था इसका ही वाला, ठीक है। तो अभी जो सा देखें कि इसमें आपको आवाज़ आ रही होगी, देख सकते हैं। अगर आप ध्यान से, अगर आपको आवाज़ आ रही हो, ये आवाज़ आ रही है कॉइल की रनिंग करने की। इस वक्त आप देख सकते हैं कि इसमें मेन नहीं आ रही कोई भी, ठीक है। मेन नहीं है क्योंकि इस वक्त यूपीएस चल रहा है, ठीक है। यूपीएस इस वक्त चल रहा है, ये सोलर पे इस वक्त ये खुद ब खुद सोलर शिफ्ट करता है। ये रिले लगी हुई है इसकी, ऑटोमेटिक इसने शिफ्ट करना होता है। जैसे ही सोलर की बैटरी इतनी हुई, इसने शिफ्ट कर देना, ठीक है। तो अभी जो सा ये सोलर पे है, जैसे ही अभी सोलर पे चल रहा है, ये देख सकते हैं इसका साउंड आ रहा है आपको, किट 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 की आवाज़ आ रही है। वो आवाज़ आती है इन पत्रियों की वजह से। अगर ये पत्रियाँ लूज़ हो जाएँ, इसमें खला आ जाए, तो ये इसी तरह इसके अंदर कोयल जो सी है वो साउंड करना शुरू कर जाती है, क्योंकि ये पत्रियाँ लूज़ हो जाती है, अंदर खला आ जाता है। तो उसकी वजह से आज इसको हम खोलेंगे, वो इसका सेट करेंगे। ये उनसे किट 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 करता है, ये ख़त्म करना है इसका, ठीक है। तो अभी जो सा हम इसको करते हैं बंद। मैं आपको पहले दिखाता हूँ कि ये भी तो ये सोलर चल रहा है। अभी हम एक बैटरी को उतार देते हैं, ठीक है। बैटरी उतर चुकी है। तो यहाँ एक सोलर की तार है, अब इसको हटाते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये हमने सोलर की तार ऐसे रखी हुई है बीच में, ये देख सकते हैं। ये उतर चुका है, इसका साउंड अभी बदलेगा। ये सोलर की लाइट होती है ये वाली, ठीक है। तो अभी ये शिफ्ट करेगा इसको, अभी ये कुछ ही टाइम में इसको शिफ्ट कर देगा कुछ ही सेकंडों में। तो गाइस अभी देख सकते हैं ये शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। ये शिफ्ट हो चुका है अब वापडा के ऊपर, ठीक है। क्योंकि हमने सोलर की तार उतार दी है, इसलिए सोलर का करंट बंद हुआ, साथ ही इसने बंद कर दिया। इसने कहा चलो बंद हो चुका है सोलर, ठीक है। और अब देख सकते हैं इसमें कोई साउंड आ रहा है आपको, वो उस फैन की आवाज़ आ रही है। उसमें पहली आवाज़ में इस आवाज़ में कितना डिफरेंट आप सुन सकते हैं। मैं आपको करीब करके सुना देता हूँ, कोई आवाज़ आपको नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि ट्रांसफार्मर चलता है। अब इसमें मसला ये है, एक तो ये हमारा लगा हुआ है बैटरी चार्ज अगर हमने करनी है तो कभी मैंने इसलिए इसको इंस्टॉल किया गया कि हमने सोलर लगा, हमें बैटरी चार्ज करनी नहीं। ये वापडा की तरफ से बैटरी नहीं लेता। तो अभी भी अगर ये सोलर की बैटरी की तरफ से चार्ज करता है तब भी इसमें बात नहीं है, आवाज़ नहीं आएगी आपको, ठीक है। वो किट किट की, जब ये बैटरी के थ्रू चलता है तब ये किट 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 करता है, ठीक है। तो अभी इसको हम खोलेंगे, उतारेंगे इसको बाहर, देखते हैं कि इसमें क्या मसला रहता है, ठीक है। तो अभी इसको हम उतारते हैं फटाफट। तो अभी जो सा है इसमें से ना इसका निकाल दिया है मॉड्यूल, ठीक है। सोलर मॉड्यूल निकल चुका है बाहर, क्योंकि इसके बिना तो इसने बाहर नहीं आना, क्योंकि ये तार लगी होती है, ये चीज़ें लगी होती हैं। उसके बाद हमने ये चीज़ें ओपन करनी है इसकी, ठीक है। इसका ये ओपन करेंगे, ये इसका है मेन तार का, इन्होंने मेन तार का निकाला हुआ है हमने, ठीक है। ये देख सकते हैं तार ये जा रही हैं इधर से ये इसके साथ, ठीक है। पहले जब फेस आता है तो फेस यहाँ से होके यहाँ गुजरता है, ठीक है। इसलिए अभी जो से ये तार खोलते हैं, फिर उसके बाद हमें ये तार जो से थोड़ी सी अंदर लूज़ करनी पड़ेगी, फिर ये बाहर निकलेगा। हमें यहाँ से भी इसको खोलना पड़ेगा, ये तारों को यहाँ से ये तारें भी खोलनी पड़ेगी, नहीं तो ऐसे इसमें बाहर नहीं आना। चलो अभी इसे उतारते हैं। इसको बाहर तो निकाल लिया है हमने, ठीक है, वो भी अच्छे तरीके से। बस एक वायर रह चुकी है, वो उसकी प्लस की वायर है, ठीक है, बैटरी की। वो साथ दे रहे थे, कोई इशू नहीं है, ठीक है। हम इधर से इसको बाहर निकाल देते हैं बस, ठीक है। अभी इसका जो सा हमारे साथ कोई लेन देन नहीं है अभी तक तो नहीं। ओके,
गाइस मुझे तो ये ठीक लग रहा है, बिल्कुल मुझे नहीं लग रहा है इसमें कोई प्रॉब्लम है। अभी हम इसके नटों को टाइट कर लेते हैं, ठीक है। तो गाइस अभी जोन सा ना इसका काम मुकम्मल हो गया, ठीक है। जो ये पहले वाला काम कर रहा था ये वो नहीं कर रहा, मगर बशर्ते अगर मैं बात कहूँ तो उसमें से ये सिर्फ काफ़ी बेहतर हो चुका है, ठीक है। मगर मकसद ये है कि इसकी प्राइमरी को थोड़ा सा झटका लगा है, ठीक है। उसकी वजह से ये थोड़ा थोड़ा करता है, मगर वो काम इसमें बिल्कुल शुक्र है ख़त्म हो गया, नहीं तो मुझे लग रहा था ये मेरा बेड़ा गर्क करेगा, मगर बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। आपको मैं पहली वाली आवाज़ सुनाऊंगा और ये वाली आवाज़, इसमें दोनों में डिफरेंट भी देखेंगे आप, ठीक है। आवाज़ आ रही होगी, देख सकते हैं अगर आप ध्यान से, अगर आपको आवाज़ आ रही हो। अभी इसको चलाते हैं, ये चल चुका है। अभी आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं, ठीक है। ये जो सी आपको घूम घूम की आवाज़ आ रही है ना, वो फ़ैन है बीच में, ठीक है। वो भी आप ध्यान में रखें, और ये क्रिकेट की तरफ आपका ध्यान होना चाहिए। पहले ये जब वो आवाज़ थी वो पूरे रूम में ही आवाज़ आती थी इसकी, पता लगता था कोई चीज़ चल रही है, ऐसा वैसा ना, क्रिकेट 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 हो रहा है। तो अब ये बेहतर आगे से, मुझे तो लगा था ये नहीं इसको होगा, मगर ज़्यादा इसका ये है कि इसको सारा ओपन करना पड़ना था हमें, फिर इसके एक दफ़ा वो कॉइल जो सा हमें दोबारा चढ़ाना पड़ेगा इसके ऊपर, मगर शुक्र है हो गया इसमें, इसी में काम हो गया इसका। अभी इसको दोबारा ऊपर फिट करते हैं। मैंने इसके साथ 2 बैटरीज रखी हुई हैं 200 वाली, ठीक है। वो ये देसी बैटरी इसमें बनी हुई हैं 21 प्लेट में, ठीक है। और ये दोनों जो सी हैं पैरेलल में कनेक्ट है, सीरीज़ में कनेक्ट नहीं कर सकते, नहीं तो वो ये 24 वोल्ट निकालेगा, और 24 वोल्ट वाला ये हमारा नहीं है यूपीएस, ठीक है। तो इसलिए पैरेलल में है। और उसके बाद हमारी जो वो सोलर की तार है ये वाली, ठीक है। इस बार थोड़ी सी राहत हो चुकी है, मगर थोड़ा ही करंट है, नहीं तो आपको इस दिन फिर दिखाऊंगा इसमें करंट। बस आप यूट्यूब वीडियो पे, इस चैनल पे इसकी वीडियो है कि कितना इसका स्पार्क है, ठीक है। चलिए ठीक है, अभी इसे गाइस इसे फिट करते हैं फटाफट, फिर आगे देखते हैं, बंद करते हैं। अभी जो सा ये फिट हो चुका है, ठीक है। अभी देख सकते हैं घर पे यूपीएस ही चल रहा है, ठीक है। पूरा घर यूपीएस पे आ गया इस वक्त, बैटरी में सारे कनेक्शन हो चुके हैं। ये जो सा कंट्रोलर लगा सिर्फ वैसे दिखाने के लिए मेरे पास पड़ा था एक, ठीक है। वैसे ये ख़राब है, मगर ये वोल्टेज दिखाता है, वोल्टेज इस वक्त ये शो कर रहा है 11.3 शो कर रहा है, ठीक है। अभी देख सकते हैं इसका साउंड बिल्कुल कम हो चुका है। अब इसको ऊपर लगा देते हैं, तो अभी जो ढक्कन बंद कर दिया है। अभी जो सा है इसको हम नीचे से मेन देते हैं, ठीक है। यहाँ से मेन है, अभी ये शिफ्ट कर देगा, ठीक है। वो मेन आ चुकी है, ये शिफ्ट हुआ, चार्जिंग पे जाएगा, मगर ये चार्जिंग करेगा नहीं, ठीक है। एक तो ठीक है, ये चार्जिंग करेगा नहीं, ठीक हो गया, क्योंकि चार्जिंग कर रहा है यार, ये तो चार्जिंग कर रहा है। वो बटन ऑन होना है ना, वो जो सा बटन है हमारा ये वाला, ये बटन हाँ ऑन है इस वक्त, नहीं यार बटन ऑफ, हाँ अब ऑफ हो गया, ठीक है। ये ऑफ है क्योंकि हम इसको घर के लोड से चार्जिंग नहीं करने देंगे, क्योंकि सोलर लगा हुआ तो उसी से ये चार्जिंग करे, वही बेहतर है। अभी इसमें बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रही है, इस पहले इसमें आवाज़ बहुत ज़्यादा थी। तो कोशिश करें कि आप इसकी पतरियों को टाइट करें, इसको लूज़ कर, एक दफ़ा होता है इसमें ये नट काबला, ठीक है, उनको टाइट करें, काम शायद बन जाए। नहीं तो खोल के जैसा काम बनना है ना वो ज़रा बुरा है, क्योंकि ये ज़्यादातर अगर आपके ट्रांसफार्मर से गिर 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 की आवाज़ आ रही है, वो तभी आएगी कि जब आपका ट्रांसफार्मर की पतरियाँ लूज़ हो चुकी हों, बीच में उनमें स्पेस आ गई हो, इसलिए वह वाइब्रेट करना शुरू कर देता है, ठीक है। वो तब भी करेगी जब आप ओवरलोड डाल देंगे उसके ऊपर, तब भी कर सकता है वो, ठीक है। अभी जो सा है कि अगर वीडियो अच्छी लगे तो गाइस लाइक करें, वियंटा इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें,
हमारी तमाम आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।